स्पेशल ट्रीटमेंट के लिए आप रीवा से ही आए हो ना? ओके, चलिए देखते हैं एक बार ट्रीटमेंट। कैसा लगा आपको आफ्टर ट्रीटमेंट? ट्रीटमेंट के बाद तो मुझे अच्छा लगा सर। अच्छा आपको लगा। बहुत आराम लग रहा है। बहुत आराम लग रहा है। चलो थैंक यू सो मच सर, आप जो इतनी दूर से हमारे सेंटर पर आए और आपने हम पे ट्रस्ट किया। जी, थैंक यू।